हेलो एवरीवन, वेलकम टू द ऑनलाइन क्लासेस ऑफ बेसिक इंग्लिश और इंग्लिश ग्रामर। फिलहाल आपका बेसिक इंग्लिश चल रहा है, तो आई होप आपने इससे पहले वाला वीडियो केयरफुली स्टडी किया होगा, क्योंकि अगर आपने वो केयरफुली स्टडी की होगी तभी आप आज का टॉपिक, आगे की जो लेटर्स हैं, कॉन्सोनेंट्स हैं, वो समझ पाएंगे। ठीक है, तो कल मैंने आपको कुछ कॉन्सोनेंट्स बताए थे, उनकी साउंड बताई थी। अब हम उससे आगे की स्टडी करेंगे। देखिए, नेक्स्ट आता है हमारा कॉन्सोनेंट लेटर एच। एच हमेशा ह की ध्वनि देता है। ध्यान से देखिएगा, आपको क्लियर दिखाई दे रहा है। एच हमेशा ह की ध्वनि देता है, लेकिन जब एच किसी दूसरे कॉन्सोनेंट जैसे कि के के साथ, एच के साथ और एस के साथ मिलता है, मिलाकर लिखा जाता है। ये अभी हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन पहले यहाँ पर बस आपको मैंने इंट्रो दे दिया थोड़ा सा। जब अकेला एच तो सिर्फ है की ध्वनि देगा। जब एच के साथ लिखा जाएगा या जी के साथ या एस के साथ, तो वो उसकी ध्वनि कुछ इस प्रकार होगी, ख, भ, श। ये ध्वनियाँ आएंगी जब एच को किसी दूसरे कॉन्सोनेंट या लेटर के साथ हम लिखेंगे या बोलेंगे, लेकिन अकेला एच ह की ध्वनि देता है। नेक्स्ट है आई। आई आई की ध्वनि देता है और ई की। फॉर एग्जाम्पल आइस क्रीम, ये देखिए आइस क्रीम। ठीक है, आई की ध्वनि आई। दूसरी ध्वनि होती है ई, जैसे कि इंक। इंक में आई ने ई की ध्वनि दी है। उसके बाद आता है आपका जे। जे हमेशा ज की ध्वनि देता है। जे हमेशा ज की ध्वनि देता है। के सिर्फ क की ध्वनि देता है, जैसे काइट, जे, ज, इन्होंने ज और क की ध्वनि दी। उसके बाद एल। एल हमेशा ल की ध्वनि देता है। लेफ्ट। एल हमेशा ल की ही ध्वनि देता है। एम हमेशा म की ध्वनि देता है। मैन, म की ही ध्वनि आएगी। उसके बाद आता है हमारा आर। आर हमेशा र की ध्वनि देता है। एस भी हमेशा से की ध्वनि देगा। टी हमेशा टे की ध्वनि देगा। उसके बाद आता है यू। एग्जाम्पल बता देती हूँ मैं आपको एक दो। रन, सन, चाहे हिंदी में लिख दीजिए या इंग्लिश में। ठीक है, ट, ई हमेशा ट की ध्वनि देता है। उसके बाद आता है यू। यू आपको तीन तरह की ध्वनि देता है। पहला यू, अ, उ। किस तरीके से देगा ये मैं आपको बताती हूँ। देखिए, यू तीन तरह की ध्वनियाँ देता है। कैसे? पहला देखिए, यूनिवर्सल, अम्ब्रेला, पुट या आउट, कुछ भी हो सकता है। यूनिवर्सल में यू कहा गया, यू को यू कहा गया। और भी एग्जाम्पल हो सकते हैं, जैसे यूनियन या यूनिवर्सिटी, उनमें यू को यू ही कहा जाएगा, यू की साउंड आएगी। उसके बाद अम्ब्रेला। अम्ब्रेला में यू को आ कहा गया है। अम्ब्रेला में यू को आ कहा गया है। उसके बाद यू अगर बीच में आ रहा है, कई बार ऐसा होता है, जैसे आउट, पुट, आउट, यू को ऊ कहा जा रहा है इसमें। ठीक है, तो हमारा जो यू है वो इस तरह ऊ की ध्वनि भी देता है। तीन तरीके से यू की ध्वनि आती है, यू, अ और ऊ। ठीक है, उसके बाद आपके जो कॉन्सोनेंट बचते हैं हम उनको कल क्लियर करेंगे। उसके बाद आगे का हम चैप्टर देखेंगे।
जो आपको कराना है, ठीक है। आई होप आपको इतना टॉपिक अच्छे से समझ में आया होगा। कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। दूसरी बात, इसको ये मत समझिएगा, देखिए बहुत छोटी सी चीज़ है कि लेटर्स हैं या ABCD है, महज एक ABCD नहीं है, एक बेसिक चीज़ है। यह आएगी तो आगे की चीज़ बहुत अच्छे से कर पाएंगे। अगर आपको व्यंजनों को, स्वरों को या लेटर्स को, अक्षरों को उच्चारित करना आता होगा, उनका उच्चारण आता होगा, प्रोनाउंसिएशन अच्छे से आती होगी, तो आप परफेक्टली आगे का वर्क कर पाएंगे और स्टडी कर पाएंगे। थैंक यू सो मच।